बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक किया पिकेंटो गाड़ी पर है। ये गाड़ी भाई ने अप्लाइड फॉर खुद निकलवाई थी और अब ये टोटल चली हुई है 42,000 किलोमीटर। और अब जो है वो इसके अंदर 6 मसले हैं। सबसे पहला मसला है गाड़ी हीटअप होती है। इसकी हीट वाली जो गेज है वो H के करीब चली जाती है। एवरेज गाड़ी की ख़राब है बहुत ज़्यादा। उसके बाद गाड़ी पानी कम करती है, बहुत थोड़ा सा करती है लेकिन करती ज़रूर है। लेकिन इसके जो रेडिएटर के साथ बोतल लगी होती है वो 5-7 दिन के बाद तकरीबन खाली हो जाती है। उसके अंदर पानी दोबारा डालना पड़ता है। गाड़ी का AC नहीं चलता, ख़ास तौर पर दिन के वक्त नहीं चलता, और जब बहुत ज़्यादा रश हो, गाड़ियाँ हों चारों तरफ, फिर भी नहीं चलता। शाम के वक्त चलता है या बिल्कुल सुबह सुबह जो है वो चलता है। उसके बाद इसका रेडिएटर फ़ैन का शोर बहुत ज़्यादा है। अंदर बैठे हुए भी जो है वो गूंज महसूस होती है, बाहर तो होती है। उसके बाद एक मसला और है कि गाड़ी जो है वो नॉकिंग करती है, कड़ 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 जो आवाज़ आती है इंजन के अंदर से, ऐसे नॉकिंग भी करती है। तो इसके रेडिएटर के अंदर देखें थोड़ा सा पानी डाला है, जबकि इसके साथ वाली जो बोतल लगी हुई है ये बिल्कुल खाली हो जाती है। तो वीडियो पूरी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको इस वीडियो से फ़ायदा हासिल होगा। एक एक चीज़ की जो है वो वजह भी बताऊंगा कि गाड़ी क्यों ऐसे कर रही थी और इसका मसला जो है वो क्या था। तो गाड़ी की जो है वो हमने इंजन ट्यूनिंग भी करनी है, साथ में जो है वो हमने इस गाड़ी का रेडिएटर बाहर निकालना है और निकाल कर आपको दिखाता हूँ। तो रेडिएटर देखें जनाब बाहर आ चुका हुआ है। अब इस रेडिएटर के ऊपर देखें कि ये कितनी मोटी जो है ये तय जमी हुई है। ठीक है, ये देखें एक जैसे धागा नुमा एक चीज़ होती है ना, रुई होती है जैसे, बिल्कुल इसकी जो है ये साइड बंद हुई है। ठीक है, अब ये जितने 6 के 6 मसले जो थे तकरीबन, ठीक है, सारे के सारे मसले सिर्फ इस रेडिएटर के चोक होने की वजह से थे। वो कैसे कि जनाब जब गाड़ी का रेडिएटर चोक होता है ना, तो सबसे पहला मसला आता है गाड़ी जो है वो हीटअप होना शुरू हो जाती है, क्योंकि इसके अंदर से हवा गुजरती नहीं है और गाड़ी जो है वो हीटअप होना शुरू हो जाती है। उसके बाद जब इंजन का टेम्परेचर ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ता है तो गाड़ी का जो है वो अंदर जो कंबशन होता है इंजन के अंदर वो भी सही नहीं होता, मतलब कि गाड़ी की फ्यूल एवरेज भी ख़राब होना शुरू हो जाती है। उसके बाद जो है वो गाड़ी पानी कम करती है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा जब टेम्परेचर ऊपर जाता है तो गाड़ी का रेडिएटर जो है वो अंदर से पानी बाहर निकाल देता है, बोतल में से बाहर गिर जाता है और दोबारा जब बोतल में से खींचता है तो बोतल खाली हो जाती है। गाड़ी का जो AC नहीं चलता उसकी वजह भी यही थी, क्योंकि कंप्यूटर गाड़ियों का जब टेम्परेचर ऊपर जाता है तो इनका AC ट्रिप कर जाता है। ठीक है, शाम के वक्त ज़ाहिर है टेम्परेचर कम होता था तो AC भी चलता था। उसके बाद फ़ैन का शोर भी इसीलिए ज़्यादा था कि इसकी एक साइड बंद थी। फ़ैन की सक्शन साइड जब बंद हो तो शोर बहुत ज़्यादा होता है और साथ गाड़ी नॉकिंग भी करती है। तो इसका जनाब हमने रेडिएटर सर्विस करवा लिया है, बड़ा बेहतरीन किस्म का। ये देखें एक एक सुराख जो है वो इसका साफ़ हो चुका हुआ है। दूसरी साइड जो है ये देखें बिल्कुल ये भी साफ़ हो चुकी है। इसमें से ये देखें आर पार बिल्कुल नज़र आ रहा होगा आपको, बिल्कुल साफ़ हो चुका हुआ है। लेकिन इसका रेडिएटर हमने खोला है, इस रेडिएटर के अंदर जो है वो हमें एक चीज़ बड़ी अजीब लगी है। ये मैं आपको दिखाता हूँ। इसके जो है वो पाइप के अंदर से आपको नज़र आएगी शायद, यहाँ से ये देखें इसकी नालियाँ खैर बिल्कुल साफ़ है अंदर से, लेकिन जो है ना इसका रेडिएटर बहुत, इसकी नालियाँ चौड़ी बहुत कम हैं, बहुत पतला सा रेडिएटर है। ये देखें साइड से देखें, ठीक है, ऐसे इसके ऊपर जो है वो मैं आपको ना ऐसे ये देखें ऐसे भी चेक करें, और मैं इसके ऊपर फिंगर ये देखें एक फिंगर से भी तकरीबन ये कम इसकी चौड़ी है ये नालियाँ जो हैं। लेकिन खैर कंपनी ने जो है वो कुछ ना कुछ सोच समझ के ही बनाया होगा। खैर अभी जो है वो इसका रेडिएटर सर्विस हो चुका हुआ है और गाड़ी को जो है वो फिट करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन दोपहर के वक्त हमने गाड़ी जो है वो बिल्कुल धूप में स्टार्ट खड़ी कर दी। गाड़ी का AC भी ट्रिप नहीं किया और गाड़ी जो है वो नॉकिंग वगैरह भी नहीं करती। गाड़ी का हमने टेस्ट ड्राइव किया, अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी बिल्कुल जो है वो हल्की फुल्की हो गई है। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से जो है इस गाड़ी की एवरेज भी बिल्कुल ठीक रहेगी जैसे होनी चाहिए, क्योंकि गाड़ी बिल्कुल लाइट हो गई है। रेडिएटर सर्विस करने के बाद जो है कूलेंट जो है वो गाड़ी का हमने यही जो है वो इसको सेव कर लिया था, दोबारा वही गाड़ी के अंदर डाल दिया है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।